हेलो दोस्तों, अनबॉक्स टेक्नोलॉजी के इस ब्रांड न्यू एपिसोड में आपका स्वागत है। और आज मैं अनबॉक्स करने जा रहा हूँ एक ब्लूटूथ स्पीकर की जिसका नाम है ज़ुक रॉकर मिनी। तो चलिए पहले इसकी टेक्निकल स्पेसिफिकेशन जान जाते हैं। इसमें ब्लूटूथ वर्जन 2.1 दिया हुआ है। इनपुट के लिए ब्लूटूथ, यूएसबी फ्लैश डिस्क, टीएफ कार्ड, एफएम रेडियो, अक्स इन। इसकी बैटरी जो है वो 2200 mAh की है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। और इसका प्लेइंग टाइम है 4 से 6 घंटा। चार्जिंग टाइम है इसका 4 से 5 घंटा की है। चलिए जल्दी से इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या कंटेंट मिलता है। तो जो सबसे पहले हमें मिलता है वो है ये क्लिप। आप देख सकते हैं ये एक क्लिप है जो कि आप इसे ब्लूटूथ स्पीकर को हैंग कर सकते हैं आउटडोर के लिए। फिर हमें मिलता है ये एक डेटा केबल। ये एक नॉर्मल यूएसबी डेटा केबल है जिससे आप अपने स्पीकर को चार्ज कर सकते हैं। फिर आपको ये मिलता है अक्स कोड मिलता है। अक्स कोड के थ्रू आप अपने फ़ोन से, स्मार्टफोन से इसे प्ले कर सकते हैं। फिर हमें ये मैनुअल बुक मिलता है। आप इसे चाहे तो पढ़ सकते हो, यहाँ पे पॉज करके आप पढ़ सकते हैं। वारंटी कार्ड जिसमें आपका सीरियल नंबर भी लिखा हुआ है। फाइनली यह है हमारा एक स्पीकर। आप देख सकते हैं ये स्पीकर जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी दी हुई है। इस ब्लूटूथ स्पीकर की खास बात यह है कि सामने की तरफ आपको एलईडी लाइट मिलती है जो कि साउंड प्ले होते समय काफ़ी अच्छी दिखती है। कनेक्टिविटी के लिए इसमें आपको मेमोरी कार्ड, यूएसबी और अक्स के थ्रू आप इसे कनेक्ट कर सकते हैं। ये ऑन ऑफ का बटन दिया हुआ है। Your Zook rocker is ready to pair. तो चलिए हम लोग इसका क्विक रिव्यू करते हैं और देखते हैं कि ये स्पीकर कितना दमदार है। Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways.
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. ओवरऑल साउंड की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है बट बेस उतना अच्छा नहीं है। इस प्राइस रेंज में जो इतनी फीचर्स मिलती है और किसी ब्लूटूथ स्पीकर में नहीं मिलेगी। सो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक बटन प्रेस कीजिए। अगर आपको ऐसे वीडियो और देखने हैं तो सब्सक्राइब का बटन दबाइए जो कि वीडियो के नीचे मिलेगा। और अगर आपको ये स्पीकर लेना हो तो आप डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिए। डिस्क्रिप्शन में मैंने इसका लिंक दिए हुए जो आप सीधा डायरेक्ट इसे अमेज़न से परचेज कर सकते हैं। So thank you for watching. Keep supporting.